नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल नॉलेज इंडिया। मैं देवेंद्र कुमार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं आज आपको रेलवे से जुड़ी हुई एक जानकारी देना चाहूँगा। यह जानकारी नई दिल्ली से छपरा तक सफ़र करने वाले लोगों के लिए है। जैसा कि आप जानते हैं, आजकल बिहार जाने वाले यात्रियों की संख्या बहुत बढ़ी हुई है और नई दिल्ली छपरा रूट पे जो ट्रेनें चलती हैं वो सभी करीब 120 दिन पहले ही फुल हो जाती हैं और उनमें रिजर्वेशन मिलना बहुत ही मुश्किल होता है। ऐसे में अचानक यह जाने वाले यात्रियों को बड़ी कठिनाई का सामना करता है। ऐसे ही यात्रियों के लिए मैं आपको एक जानकारी देना चाहूँगा। आप नई दिल्ली से छपरा के बीच में ब्रेक जर्नी कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ से लखनऊ और फिर लखनऊ से आगे छपरा जा सकते हैं। इसमें आपका कुछ बीच में टाइम का ज़रूर लॉस होता है, लेकिन आप आराम से रिजर्वेशन के साथ अपने गंतव्य तक पहुँच सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नई दिल्ली से 12:20 पर गोमती एक्सप्रेस चलती है, जिसका रिजर्वेशन आपको 3 दिन पहले भी आसानी से मिल जाता है, जिससे आप लखनऊ तक पहुंच सकते हैं। लखनऊ जाने के बाद यह गाड़ी करीब 9:35 पर रात्रि लखनऊ पहुंचती है। वहां जाकर करीब आपको 6 से 7 घंटे का स्टे करना पड़ता है और वहां से सुबह 5 बजे पाटलिपुत्र के लिए एक सुपरफास्ट ट्रेन चलती है, जिसमें इस गाड़ी में भी आपको रिजर्वेशन बड़ी आसानी से 2 या 3 दिन पहले मिल जाता है, जिससे आपको रिजर्वेशन आसानी से मिल जाता है और आप आगे जाने के लिए आपको ज़्यादा लंबा इंतज़ार नहीं करना पड़ता। सुबह 5 बजकर चलकर ये गाड़ी करीब 1 बजे छपरा स्टेशन पर पहुंचती है। और इसी तरह आप लखनऊ से बाग एक्सप्रेस, जो कि 6:20 पर चलती है, बाग एक्सप्रेस से भी टिकट कराकर आप छपरा जो है 5 बजे तक पहुंच सकते हैं। इन दोनों ही गाड़ियों में रिजर्वेशन की स्थिति ठीक रहती है। आपको 3 से 4 दिन पहले तक रिजर्वेशन मिल सकता है। इसी तरीके से आप नई दिल्ली से कानपुर और कानपुर से छपरा तक की यात्रा भी ब्रेक जर्नी के रूप में कर सकते हैं। आप नई दिल्ली आनंद विहार से सुबह 7:30 पे नीलांचल या नंदन खनन एक्सप्रेस, जो 3 दिन नीलांचल और 4 दिन नंदन खनन एक्सप्रेस के नाम से चलती है, आप इसको पकड़कर करीब 2 बजे कानपुर पहुंच सकते हैं और वहां से करीब 6 बजे एक ट्रेन जो है कानपुर से बरौनी के लिए चलती है, जिसमें रिजर्वेशन आपको आसानी से 4 से 5 दिन पहले मिल जाता है। यह भी एक एक्सप्रेस गाड़ी है, जिससे आप सुबह 6 बजे तक छपरा पहुंच सकते हैं। इस तरह ब्रेक जर्नी करने से आपको रिजर्वेशन 3 से 4 दिन पहले आसानी से मिल जाता है, क्योंकि यहाँ जाने वाली गाड़ियों में रिजर्वेशन आपको करीब 3 महीने 4 महीने तक, डायरेक्ट जाने वाली गाड़ियों में 3 से 4 महीने तक का रिजर्वेशन आपको नहीं मिलता है। तो ये जानकारी मुझे लगता है आपके काफ़ी काम की होगी। अगर ये आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। धन्यवाद।